निकम ये हमारी लाडो सी कट्टो है, इसको हमने नहलाया है। ये देखें अभी थोड़ा थोड़ा सा ये इसके बाल गीले हैं। शैम्पू के साथ हमने इसको नहलाया है। पहले एक बार साबुन लगाया था, उसके बाद हमने इसको शैम्पू लगाया है। और ये देखें अब इसके नीचे एक कपड़ा बिछा दिया है ताकि ये मैली ना हो। ये कैमरे को देख रही है, ये देखें जैसे वीडियो बनवा रही है। ये थोड़ी थोड़ी सी बातें भी करती है। अगर इसको पूछें कि आपने दूध पी लिया है तो ये कहती है हाँ जी। ये फेस के साथ फेस से लाकर बताती भी है।